तो भाई मेघालय घूमने आए और फेफे वाटरफॉल नहीं घूमे तो फिर क्या मेघालय घूमे। देख लो एक बार फेफे वाटरफॉल का नज़ारा, कमाल का ये लगता हुआ फेफे वाटरफॉल एक अलग लेवल की खुद में एक अलग पहचान है। पूरा क्रिस्टल वाटर, चारों तरफ इतना बड़ा सा पहाड़ और खूबसूरत सा ये फेफे वाटरफॉल। हवाओं से तेरा पता पूछता हूँ, अब तो आजा तू कहीं से। परिंदों की तरह ये दिल है सफर में, तू मिला दे जिंदगी से।